आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो फ़ोन में कीबोर्ड का साउंड ऑन कैसे करें। वीवो फ़ोन में टाइपिंग करने पर जो साउंड आता है कैसे ऑन करें, साउंड कैसे चालू करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो अब नीचे आइए, नीचे आने पर ये सिस्टम आएगा तो आप ये सिस्टम पे क्लिक करिए। सिस्टम में आएंगे तो ऊपर ये लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद अब ये नीचे कीबोर्ड आएगा, कीबोर्ड में ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर अब ये डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड आएगा, नीचे इसके मैनेज ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर अब ये जी बोर्ड आएगा, जी बोर्ड पर क्लिक करिए। जी बोर्ड पे क्लिक करेंगे तो अब ये सेटिंग्स आएगा और या फिर जी बोर्ड की सेटिंग में आने के लिए जब आप अपने फ़ोन में टाइपिंग के लिए कीबोर्ड ओपन करेंगे तो आपके कीबोर्ड में एक ये सेटिंग्स आइकन आएगा, तो ये सेटिंग्स आइकन पे क्लिक करिए। सेटिंग में आने के बाद ये लैंग्वेजेस आएगा, नीचे प्रेफरेंसेस आएगा, इस पर क्लिक करिए और नीचे आइए। नीचे आएंगे तो ये की प्रेस आएगा, की प्रेस में ये साउंड ऑन की प्रेस आएगा। तो ये साउंड ऑन की प्रेस आपके फ़ोन में बंद है तो इसे ऑन करिए, चालू करिए, इस बटन पे क्लिक करिए। अब ये ऑन होने के बाद बैक आइए और अब चेक करिए वीवो फ़ोन में टाइपिंग करने पर साउंड आ रहा है, टाइपिंग साउंड ऑन हो गया है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।